Okay, so very good morning everyone, students. Today I am taking the oral test of chapter 4 of civics, that is your understanding laws. Okay? So in this period I will ask some questions to you and you have to respond. So be ready for that. And your first question is, what do you mean by sedition? Ma'am, may I read? Yes. Ma'am, this refers to anything that the government might consider as daring or persistent or reckless. In such conditions, the government does not need absolute evidence to arrest the person. Under the Sedition Act of 1870, the British had a very broad interpretation to what it constituted sedition. And what this meant was that they could arrest and detain any person they wanted under this act. The nationalists considered this act arbitrary because the person was arrested for a variety of reasons and they were never clarified before. Also, the person who was arrested was kept in jail without a trial. Okay, Shreya, very good. But my question was that only, what is sedition? Sir, aapko is word ko clear karna tha, sedition kya hota hai? So, sedition means if anybody do rebellion or resistance against the government, then the government have the right to arrest or detain. ठीक है? अब एक सेडिशन एक्ट 1870 में जो आया था, तो कैन यू से दैट एक्ट वाज आर्बिट्रेरी? यस मैम. व्हाई इट इज आर्बिट्रेरी? Because it was left on the judgment of Britishers. Yes, and also under this act, British could arrest and detain any person. है ना? Arbitrary का मतलब होता है कि Sedition Act जो आया था 1870 में, वो मनमाना पर वो एक arbitrary था. क्यों? क्योंकि इसमें बिना किसी जो British government थी वो किसी को भी कैद कर सकती है, अरेस्ट कर सकती है, जिसको भी वो चाहती है. ठीक है? और एक चीज याद रखिए कि क्वेश्चन जितना पूछा जाता है आपको आंसर उतना ही करना है, तो बी वेरी कंसाइज टू योर आंसर. ठीक है? सो योर सेकंड क्वेश्चन इज, व्हाट डू यू मीन बाय रूल ऑफ लॉ? बेटा जस्ट अ मिनट, मुझे देख लेने दो कौन कौन है अभी प्रेजेंट. रूल ऑफ लॉ में मुझे आंसर, यस उज्ज्वल, रेज योर हैंड, हु नोज द आंसर? रेज योर हैंड. ओके उज्ज्वल, व्हाट इज द आंसर? द रूल ऑफ लॉ इज दैट इफ ऑल लॉज अप्लाई इक्वली टू ऑल सिटीजंस ऑफ द कंट्री एंड नो वन कैन बी अबव द लॉ, नीदर अ गवर्नमेंट ऑफिशियल और नॉर अ वेलिंग पर्सन नॉर इवन द प्रेसिडेंट ऑफ द कंट्री कैन बी अबव द लॉ. वेरी गुड. It means that everyone is equally treated before the law. Neither the president nor a maid. ठीक है? वो कोई भी अपनी power का misuse, मतलब law के सामने everyone is equal. ठीक है? This is the rule of law. Rule of law. तो जो law है, law का rule क्या है? Law का नियम क्या है? यही कि law के सामने सब equal है, चाहे वो highest position holder हो या फिर lowest हो. एकदम सिंपल सिंपल आंसर है, एक एक लाइन में. कॉन्सेप्ट क्लैरिटी बहुत जरूरी है. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, डू यू नो व्हाट इज डोमेस्टिक वायलेंस? यस मैम. यस शशांक. डोमेस्टिक वायलेंस the violence which is happening inside the home, it would come if a man beats his wife, or not only physically, verbally, or abuses her, so this is known as domestic violence. तो अगर कोई इमोशनली किसी फीमेल को एब्यूज करता है तो क्या ये डोमेस्टिक वायलेंस होगा? यस मैम. अच्छा,
तो डोमेस्टिक वायलेंस में फिजिकली, मेंटली, इमोशनली अगर किसी भी तरीके से हस्बैंड अपनी वाइफ को अगर वो जो है उसको कोई इंजरी या कोई हार्म पहुंचा रहा है, दैट इज योर डोमेस्टिक वायलेंस. सो इज देयर एनी एक्ट फॉर दिस? यस मैम. यस स्वास्तिका. Any other? Yes. Married man ka hai. Yes, Simarjot. Man ka hai aur domestic violence act 2006. 2006 में women protection के लिए domestic violence act आया. Then what was the act? क्या लिखा था इसमें? Man ka act was that a husband can't beat his wife by the physically, mentally or emotionally. हाँ, it means that woman can get a protection under any kind of violence, है ना? This is your domestic violence 2005. तो अगर कोई मेल जो है, अगर वो अपनी वाइफ के साथ या अगर वो कुछ भी ऐसा करता है, तो इनको legal protection, इनको जो है इस एक्ट के अकॉर्डिंग उनको पनिशमेंट मिल सकती है, ठीक है? और इस तरह से वुमेन्स जो होती हैं, वो अपने आप को, उनके अपने राइट्स को, अपने घर में, हाउसहोल्ड में, वो अपनी राइट्स को बचा सकती हैं, खुद को बचा सकती हैं. योर नेक्स्ट क्वेश्चन इज हाउ डू न्यू लॉज कम अबाउट? नए लॉज कैसे बनते हैं इंडिया में? Yes, Simarjot. Shreya, just a minute. Yes, Simarjot. Ma'am, the new law is made in country was that discussion of parliament is held in the parliament by making to the laws. Yes, parliament is responsible for making laws for the entire country. But my question is, what is the process of making laws? First is to discuss the law. अभी law बना नहीं है तो उस पर discussion कैसे शुरू हो जाएगा? Simarjot. Yes, Priya. Yes. Ma'am, first there is a need of the law such as the domestic violence law. Second, the worldwide collectives may draft to bill on that. Wait. You said that the first. If there is a need of any law in the country, then there is a wide discussion for this, है ना? पहले एक discussion होता है, कोई proposal होता है कि yes, country में law की जरूरत है, ठीक है? तो फिर उसको आगे propose किया जाता है, मतलब उसको आगे इस बात के लिए बढ़ाया जाता है. फिर आगे second process क्या है श्रेया? मैम, आपने जो proposal the lawyer collectors draft the bill. And once the bill is drafted, the standing committee submits it to the parliament. And after it is being passed in both the houses, Lok Sabha and the Rajya Sabha, and after getting the approval from the president, that act or bill, that act of law come into existence. Yes, very good. But what is the role of people for making laws? Ma'am, the role of people to make laws is that they should raise demand for a law that is for them. Yes, very good. Okay, can you give example of any unpopular and controversial laws in the country? That was not the controversial law, Simarjot. Any other example? Restaurant? No. Yes, Shashank. Remember everyone, बहुत ध्यान से सुन लो कि जिन बच्चों का रिस्पॉन्ड मुझे नहीं मिल रहा है, मुझे जितना मिल रहा है फुल मार्क्स, केवल मैं उनको ही देने वाली हूँ.
और ये नेम्स जो है ये यहाँ पे बोर्ड पे भी डिस्प्ले होते हैं और इसकी पिक्चर भी हमारे पास रखी हुई है एवरी डे जो जो रिस्पॉन्ड करते हैं उनकी। यस सिस्टर Yes. Very less cost, so it is a controversial. Yes. Although street vendor is important for us, वो हमारी day to day life में जो हमारी basic needs की चीजें हैं, उसको cheap rate पे वो sell करते हैं street vending करके। लेकिन अगर municipality कोई laws बनाती है, जो उनके हित में नहीं होता है, जिससे पूरे के पूरे जो street vendors हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं? उसके against में ये, क्योंकि वो उनके उनके interest के उसमें नहीं होता है। वो उसके अगेंस्ट में आवाज उठाते हैं और इस तरह से जब लॉस को वाइडली एक्सेप्टेंस नहीं मिलती है तो वो कंट्रोवर्सियल लॉस बन जाता है। ठीक है, अनपॉपुलर एंड कंट्रोवर्सियल। अब एक क्वेश्चन है। यस अमृता। यस लॉ जो था वो भी था। एक और जो है, अभी आपने देखा है कि रिसेंट न्यूज़ जो अयोध्या मंदिर वाला जो लैंड का मामला था, वो भी एक कंट्रोवर्सियल एंड अनपॉपुलर, वो कंट्रोवर्सियल था, वो कंट्रोवर्सियल, अभी रुको, कंट्रोवर्सियल क्यों था? जो अयोध्या राम मंदिर वाला जो लैंड का मामला था, बता सकते हो? Yes, ma'am. क्यों है वो कंट्रोवर्सियल इशू? रुको अभी। हाँ, हिंदू और मुस्लिम दोनों अपनी अपनी अथॉरिटी उस लैंड पे दिखा रहे हैं कि नहीं ये हमारा है, नहीं ये हमारा है, बाबरी मस्जिद का, ठीक है। तो जब और इस तरह से फिर एक फाइनल डिसीजन जो सुप्रीम कोर्ट का आया था, उससे ये उससे कोई भी उसको वाइडली, मतलब कोई भी एक्सेप्टेंस उसको नहीं मिल रही थी, पर फाइनली जो ऑर्डर आया, ठीक है। तो हाँ, हम कह सकते हैं कि लैंड से रिलेटेड लॉज जो हैं कभी कभी बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सियल हो जाते हैं। ठीक है, अब अच्छा, अगर क्या कभी ऐसा होता है कि अगर लार्ज नंबर ऑफ पीपल आवाज उठाए किसी लॉ के अगेंस्ट में, है ना, कोई मान लो रॉन्ग लॉ बन के आया है और लोग, व्हेन अ लार्ज नंबर ऑफ पीपल यूज टू रेज वॉइस, तो फिर पार्लियामेंट का क्या रिएक्शन होता है? दे कैन चेंज द लॉ आफ्टर सम डिस्कशंस। यस, वो लॉ को चेंज करते हैं, ठीक है, वो लॉ को चेंज उनको करना पड़ता है क्योंकि वो लोगों का प्रेशर उनके ऊपर आता है कि नहीं चेंज करना है। अभी जैसे ये एग्रीकल्चरल फार्म बिल वाला जो लॉ आया है, जिसमें तीन लॉ थे जो सितंबर में पास हुआ था या दिसंबर में पास हुआ था, सितंबर में, है ना, सितंबर 2020 में जो एग्रीकल्चरल के तीन बिल पास हुए थे, जो तीन लॉ बन के आया है, उसको भी पंजाब, हरियाणा और वेस्टर्न यूपी के जो किसान हैं वो उससे बिल्कुल भी खुश नहीं है। और वो आप देख ही रहे हैं एवरी डे रोड्स पे कितने चक्के जाम होते हैं और कितनी पब्लिक बैठी रहती है, ठीक है। तो इस तरह के लॉज होते हैं। उसके बाद एक क्वेश्चन है, कैन यू गिव एन एग्जाम्पल ऑफ वायलेशन ऑफ द रूल ऑफ लॉ? रूल ऑफ लॉ को वायलेशन का कोई एक एग्जाम्पल आप दे सकते हो? यस प्रज्ञा। प्रज्ञा नो, कोई ऐसा एग्जाम्पल दो जिसमें लॉ को वायलेट किया जाता है, उसको फॉलो नहीं। यस
done a crime. Yes. Any other example? Ma'am, may I tell Rimi? Yes. Yes, Rimi. Ma'am, when you drive the car faster than the speed limit, this is an example of violation of the law. Yes, very good. ठीक है, स्पीड आपकी फास्ट स्पीड ऑफ योर व्हीकल दैट इज द वॉयलेशन ऑफ द लॉ. कैन यू गिव एन एग्जांपल? यस मैम, द ब्रेकिंग ऑफलाइन ट्रैफिक रूल्स. हाँ, ट्रैफिक रूल्स को फॉलो ना करना, ये भी वॉयलेशन ऑफ लॉ होगा. और एनी अदर एग्जांपल? हेलमेट ना पहनना. और मैम, टेकिंग ऑफ ड्राइव. हाँ, राइट. यस, वेरी गुड एग्जाम्पल. रिश्वत लेना, ब्राइब लेना, दैट इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ वॉयलेशन ऑफ द लॉ, वॉयलेशन ऑफ द रूल ऑफ द लॉ. मैम, व्हेन यू रीड समवन पर्सनल डायरी, व्हाट? क्या कह रहे हो? ओके, वन क्वेश्चन इज, the Rowlatt Act allowed the British government to imprison people without death. तो यहाँ पे क्या होगा? जो Rowlatt Act था वो British government को allow किया था कि आप किसी को भी imprison कर सकते हो without any trial. हाँ, yes, without any trial. Powerful people can enjoy the right to violate the law. True or false? False. The Civil Rights Act of 1964 prohibited discrimination on the basis of रेस, रिलीजन और नेशनल ओरिजिन इन द USA. ये सिविल राइट एक्ट ऑफ 1964, ये जानते हो ये एक्ट क्या था? सिविल राइट एक्ट. यस मैम. यस, व्हाट वाज दैट? यस, सिमरजोत आप पहले आंसर करो. मैम, द एक्ट ऑफ सिविल राइट एक्ट इन 1964 मैम ऑफ दैट द वोटर पास मैम Lord, null and void.
void, or he can also, because the court has the power to bolo to give judicial review. हाँ, judicial review अगर कोई भी law constitution के according नहीं है तो judicial review है court को pass power और वो उसको modify करने के लिए कहती है वो, या फिर उसको invalid जो है declare कर देती है. ठीक है. In ancient India there was no rule of law. इसका मतलब क्या होगा? What does this mean? In ancient India there was no rule of law. Explain कर सकते हो? Ma'am, in ancient India there was no rule of law because the punishment given to a person varied on their class. Suppose the one who belonged to the higher caste was given less punishment, and the one who belonged to the lower caste was given more harsh punishment as compared for the same violation of law. Yes. एंशिएंट इंडिया में जितने भी लोकल रूल्स और लॉज बनते थे वो सारे ओवरलैपिंग थे, यानी एक पर्टिकुलर एरियाज के लिए वहाँ पे ये लॉ चलता था, लेकिन अगर किसी दूसरे राज्य में अगर कोई दूसरा राजा है या उस राज्य का जो है कोई नोबेल है, सरदार है वहाँ का चीफ, तो उस जगह के लिए वो लॉ चेंज हो जाता है. तो इस तरह से बहुत ज़्यादा ओवरलैपिंग होती है. ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि एंशिएंट इंडिया देयर वॉज नो रूल ऑफ लॉ. ठीक है, कहीं पर पनिशमेंट जो है बहुत ज़्यादा हार्ड था, कहीं पे बहुत ज़्यादा मॉडरेट पनिशमेंट था, जैसे कि कास्ट को लेकर अपर कास्ट में बहुत जो थे कुछ भी मतलब बहुत ही इजी था, लेकिन वही लोअर कास्ट में अनटचेबल्स के साथ है ना. हाउ डिड द इंडियन लीगल प्रोफेशन डेवलप बाय द एंड ऑफ 19th century. देखो 19th century के लास्ट में ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा इम्पोर्टेंट भी है, और इसको समझ लो कि जो इंडियन लीगल प्रोफेशंस जो था वो 19th century के लास्ट में कैसे डेवलप हुआ, इसका मतलब क्या हुआ. आपको पता है ना कि जब कॉलोनियल कोर्ट्स थे उस समय तो लोगों की डिमांड क्या थी, ये स्तनु रिमी और ये स्वास्थ्य का, ये बाकी लोगों का रिस्पॉन्ड मुझे नहीं मिल रहा है. अमृता, अनामिका, अनुष्का, यस through which
this take place, ठीक है ये भी है, इट इज ऑफन डिफरेंट ग्रुप्स इन सोसाइटी दैट रेज इशू. हमारे इंडियन सोसाइटी में बहुत सारे सोसाइटीज हैं, हमारे इंडिया में बहुत सारे अलग अलग डिफरेंट कल्चर्स हैं. सो इट इज ब्रॉट टू द अटेंशन ऑफ द पार्लियामेंट, तो पार्लियामेंट का ध्यान उन सभी लोगों के तरफ जाए. इसके लिए जरूरी है रोल ऑफ सिटीजन, यहाँ पे लोगों का रोल इंपॉर्टेंट हो जाता है. मान लो कि शेड्यूल्ड कास्ट में या एसटी में कोई प्रॉब्लम आती है या वुमेन्स के साथ कोई प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, और भी बहुत सारे ट्राइब्स हैं जहाँ की आवाज कोई नहीं सुन सकता है, तो उन वहाँ के जो लोग हैं वहाँ पर कोई इश्यूज उठेंगे, कोई लोग वहाँ पे सब इकट्ठा होंगे, बात करेंगे, तभी तो पार्लियामेंट की नज़र वहाँ तक जाएगी, ठीक है. तो फिर क्या होता है, फ्रॉम एस्टेब्लिशिंग द नीड फॉर अ न्यू लॉ टू इट्स बीइंग पास्ड एट एवरी स्टेज ऑफ द प्रोसेस, द वॉइस ऑफ सिटीजन इज एन इम्पॉर्टेंट एलिमेंट. तो लोगों की आवाज़ यहाँ पे एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, क्योंकि इंडिया में बहुत सारे डाइवर्स कल्चर है, ठीक है ना. तो ये है आपका आज की क्लास. और हाँ बेटा, आप एनसीईआरटी के क्वेश्चंस जो चैप्टर के अंदर हैं वो भी क्वेश्चंस देखो, इन टेक्स्ट क्वेश्चंस करके भी लिखा हुआ है, और एक्सरसाइज के भी क्वेश्चन आंसर देखो. वैसे मेरे पास जो बुक है उसमें मैं रेंडमली कहीं से भी उठा रही हूँ क्वेश्चंस और आपसे पूछ रही हूँ. वैसे आप चैप्टर को समझ रहे हो ना, तो ये क्वेश्चन आपको मैंने चैप्टर के अंदर से लिया है, ये आपको नहीं मिल पाएगा, बस इसका कॉन्सेप्ट समझ लो, ठीक है. सेडिशन एक्ट 1870 इम्पोर्टेंट है, सिविल राइट एक्ट 1964, हिंदू सक्सेशन अमेंडमेंट एक्ट 2005, और एक और एक्ट है राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2005. बेटा ये बता सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट है, व्हाट इज आरटीआई, राइट टू इंफॉर्मेशन. हाँ बताइए, व्हाट इज आरटीआई? मैम आरटीआई इज द एक्ट ऑफ पार्लियामेंट ऑफ इंडिया टू सेट आउट फॉर द रूल्स एंड प्रोसीजर्स रिगार्डिंग सिटीजंस. हाँ बिल्कुल, यहाँ पर इस एक्ट से जो हमारे इंडियन पीपल हैं वो बहुत ज्यादा इम्पावर्ड होते हैं, उनके पास पावर आती है. क्या पावर आती है? गवर्नमेंट जो भी एक्टिविटीज करती है उस पर नजर रखने के लिए कि वो क्या सही कर रही है, क्या गलत कर रही है, हमें राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट मिला है, हमें सूचना का अधिकार है, जिससे हम गवर्नमेंट की, अगर मान लो गवर्नमेंट ने कोई प्लान लेके आई, ठीक है, या उसने कहा कि भाई हमने इतना इतना खर्च किया है इन सब चीज़ों पे, तो हमें ये जानने का अधिकार है ना कि गवर्नमेंट वास्तव में हमारी स्कॉलरशिप के लिए जो लेके आ रही है वो सही है भी कि नहीं. तो हम एक आरटीआई एक एप्लीकेशन लगा करके, ठीक है, हम वहाँ से सूचना ले सकते हैं, समझ रहे हो ना. तो इससे, इस एक्ट से इंडियन जो होते हैं वो एम्पावर्ड होंगे कि गवर्नमेंट में क्या हो रहा है, ठीक है. ये है आरटीआई, ठीक है. सो दिस इज ऑल अबाउट दिस चैप्टर. जुडिशरी है, इसका रिवीजन कल की क्लास में, ठीक है. तो हम लोग ओरल के साथ साथ रिवीजन भी करेंगे, और फिर रिटन टेस्ट होगा जब आपके साथ हमारी संडे के बाद मंडे ट्यूजडे वाली जो भी क्लास होगी उसमें रिटन टेस्ट होगा, ठीक है. तो अभी हम कल जो हम बात करेंगे वो जुडिशियरी की ओरल की, ओरल टेस्ट के लिए हम कल फिर से बात करेंगे, ठीक है क्लास. थैंक यू सो मच, थैंक